નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો આપ સર્વે મિત્રોનું સહૃદય હાર્દિક સ્વાગત છે આપણી ચેનલ ગુરુ જ્ઞાન શાળાની અંદર તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આજના આ વિડીયોની અંદર આજે આપણે ધોરણ દસ વિષય હિન્દીની અંદર જોઈ શકો છો આપણું પ્રકરણ નંબર છ જે છે જન્મભૂમિ એનું આજે આપણે સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આ વિડીયોની અંદર જોવાના છીએ તો વિડીયોને તમારે છેલ્લે સુધી સ્કીપ કર્યા વગર જોવાનો છે અને ચેનલ ઉપર નવા હોય

विजय निम्नलिखित प्रश्नों के एक एक वाक्य में उत्तर लिखिए जनजन के हृदय में कौन सी नदियां बसी है? लेकिन भारत देशना दरेक नागरिक कही कही तो के नागरिक कई कई नदियों तो जनजन के हृदय में गंगा और यमुना जैसी नदियां बसी है बीजो कृष्ण ने किस ग्रंथ की रचना की है तो कृष्ण ने श्रीमद भगवत गीता ग्रंथ की रचना की थी आगे जो ये। तीजों के जन्मभूमि में भारत की किन नारियों की बात बताई गई है तो जन्मभूमि में भारत की सावित्री और राधा जैसी महान नारियों तथा अहल्या की नारिया खाई गई है, भारत, भारत लग, है गई तो शांति निकेतन क्या है तो शांति निकेतन एक तपोवन है कि वहां ऋषि मुनि ध्यान मग्न होकर ज्ञान रूपी नभमंडल में विचार विचरण करते हैं નયા પ્રશ્ન પરીક્ષા ની અંદર ખાસી વાર પૂછાણો છે બીજો જો નિમલખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર દો તીન વાક્ય મે લખીય તેનો જોઈએ એમાં પહેલો છે કે હિમાલય કે બારે મે જન્મભૂમિ કવિતા મે ક્યા કહા ગયા હે કે હિમાલય હમારે દેશ કા ગૌરવ હે વહ યહ ભારત કે મસ્તક કે રૂપ મે ભારત કી શાન બઢા રહા હે ભારત નું જે માથું છે એને હિમાલય ગણવામાં આવે છે બીજો કવિ ને ધરતી કે ગુનગાન કેસે ગાયે હે तो कवि ने इस धरती को जन्मभूमि बताया है यह धरती हमें बहुत प्रिय है तथा तो हमारे लिए यह धरती स्वर्ग से भी बढ़कर है अपनी जो धरती शांति सत्य अहिंसा का प्रचार करने वाले भारतीय महापुरुष के नाम बताइए तो जो एक कवि ने इस कविता में शांति सत्य और अहिंसा का प्रचार करने वाले महापुरुष राम लक्ष्मण कृष्ण का वर्णन किया है महात्मा बुद्ध महावीर और महात्मा गांधी जी भी भारतीय के महान पुरुष थे मित्रों काम करिए एक महान पुरुष सकिए चलो तो निम्नलिखित तो प्रश्नों के चार पांच वाक्य में उत्तर लिखिए मोटा प्रश्न छे जवाब जुए कह कवि ने जन्मभूमि को स्वर्ग से महान क्यों बताया है जन्मभूमि स्वर्ग से महान है लेकिन क्यों है उसके पीछे का कारण क्या है तो कवि ने जन्मभूमि को स्वर्ग से भी महान बताया है क्योंकि इसी धरती पर हमारा जन्म हुआ है और हमारा पालन पोषण भी हुआ है जन्म से लेकर मृत्यु तक हमारी सारी क्रियाएं भी इसी धरती पर पूर्ण होती है इस धरती से प्राप्त हुए भोजन को हम ग्रहण करते हैं और प्रकृति के उपहारों का उपयोग करते हैं इस धरती पर ही अनेक महापुरुषों ने जन्म लिया और हमें प्रेरणादेही और मुक्ति मार्ग दिखाया है मुझे अच्छा जन्मभूमि में भारत भूमि की क्या क्या विशेषताएं बताई गई है तो जो जन्मभूमि तमारो काव्य है इसमें भारत की भूमि की कई कई विशेषताओं दर्शावा आई है तो भारत कवि की जन्मभूमि है पर्वतराज हिमालय भारत का गौरव है यहाँ गंगा यमुना जैसी पवित्र नदियां बहती धरती पर चारों तरफ हरियाली छाई है इसी धरती पर भगवान श्री भगवान श्री कृष्ण ने गीता का उपदेश दिया था और सीता राधा सावित्री और अहिल्या जैसी महान नारियों ने इस भारत देश में जन्म लिया ऋषि संत तपस्या करके सिद्धार्थी प्राप्त करते हैं जैसे कविता के आधार पर भारतीय नारी की महानता का वर्णन कीजिए तो जो है कि भारत भूमि महान नारियों की भूमि है यहाँ सावित्री सीता और अहल्या जैसी महान नारियों ने जन्म लिया था इन महान नारियों ने भारतवर्ष की शान बढ़ाई है माता सीता ने चौदह वर्ष के के लिए महिला के सुख और आराम का त्याग करके अपने पति राम के साथ वन में वास किया और पति व्रत निभाया था अगर से सावित्री यमराज से लड़कर अपने पति सत्यवान के प्राणों को वापस ले आई थी तभी विचारो खाली समय स्त्री के भी हे पति जीव गुमा मृत्यु पे तो एक नारी भक्ति एक नारी जीद थी ભગવાન ને પણ એમાં પાછો જીવ આપવો પડ્યો હતો પુનઃ સ્ત્રી રૂપ મેી તરફ કે કવિને આપણે કવિતા મે ભારતીય નારી કી મહાનતા કા સુંદર વર્ણન ક્યા આપણા ભારત દેશની જે નારિયા જે છે મિત્રો જે આપણા ભારત દેશનું ગૌરવ છે आग जो आग जो जो कि भारत विश्व शांति दूत क्यों कहलाता है करण, तो आप जो कारण तो भारत एक शांति प्रिय देश है हमारा इतिहास गवाह है कि हमने कभी भी किसी देश पर सामने से पहले हमला नहीं किया है भारत के महान ने भी हमेशा शांति का संदेश दिया है भारत में पूरे विश्व को एक परिवार की तरह माना जाता है हम सब एक परिवार की तरह रहेंगे तो हमें भी आपसी बेर नहीं होना चाहिए जो सको छो इस भावना का पालन करने से ही सुख शांति और समृद्धि आएगी इसी विचार को हम सारे भारतवासी पूरे विश्व में फैलाना चाहते हैं हमारी इस तरह की विचारधारा के कारण भारत को एक विश्व शांति दूत कहा जाता है कारण कि भारत कोई पण देशों की अंदर झगड़ा थाय भारत हमेशा सा शांति स्थापना लोज पोताना थी प्रयत्नों कर्या छे जो ये, बीजों के निम्नलिखित पंक्तियों का और जिसका बाल तो मित्रों से खासी बार से से। उत्तर कवि ने अपनी कविता में अपनी जन्मभूमि भारत की प्रकृति का सुंदर वर्णन किया है पर्वतराज हिमालय भारत के मस्तक की तरह उसका मान बढ़ा रहा है जिस देश का गौरव हिमालय जैसा पर्वतराज हो उस देश की सुंदरता सबसे निराले होगी अगर जो ये बीजो बीजो है कि जड़ता बनी चेतना सरसी एम जो ये कवि ने अपनी कविता में बताया है कि हमारा देश सबसे महान है हमारे देश में इतनी पवित्रा है कि जहां जड़ तत्व भी चेतना में परिवर्तन हो जाता है जैसे कि गौतम ऋषि की पत्नी अहल्या अपने पति के शाप के कारण पत्थर बन जाती है और कई सालों बाद श्री राम का पावन स्पर्श पाकर पुनः हाँ अपने चेतन रूप में आ जाती है कि जो वह वसुदेव बना कुटुंबकम वसुदेव कुटुंबकम ये अपना भारत देश नो एक ये अपना भारत देश नो एक सु केहवे टैगलाइन पण कहि सकै इस पंक्ति में कवि ने इस पूरे विश्व को एक परिवार की तरह बताया है जिस तरह एक परिवार के सभी सदस्य प्रेम और भाईचारे से रहते हैं उसी तरह इस विश्व रूपी परिवार में भी हम सभी को मिलकर साथ रहकर अपने त्यौहार मनाने चाहिए भाईचारा के भावना से हमें रहना चाहिए तो हम अपना पूरा जीवन हंसी खुशी से बिता सकते हैं छठो छठो जन मिले के शब्दों के सामान्य शब्द दीजिए जैसे जननी तो थे माता ज्योति तो थे प्रभा और दीप्ति पची से शिला शिला तो थे पत्थर आगे जो ये आगे तो से विचरण तो थे घूमना भ्रमण करना पांचमो गौरव तो थे गर्व और अभिमान